मुझे कोई शौक नहीं है वहां जाने का। मुझे कोई शौक नहीं है तुमसे मिलने का। मुझे कोई शौक नहीं है तुमसे बात करने का। इस तरह के सेंटेंसेस को आप स्टार्ट करते हैं आई एम नॉट फॉन्ड ऑफ, फिर वो बात जो आपको कहनी है। मुझे कोई शौक नहीं है तुम्हें बार बार कॉल करने का। आई एम नॉट फॉन्ड ऑफ कॉलिंग यू अप अगेन एंड अगेन। मुझे कोई शौक नहीं है तुमसे बात करने का। आई एम नॉट फॉन्ड ऑफ टॉकिंग टू यू। मुझे कोई शौक नहीं है तुमसे मिलने का। आई एम नॉट फॉन्ड ऑफ मीटिंग यू। मुझे कोई शौक नहीं है वहां जाने का। आई एम नॉट फॉन्ड ऑफ गोइंग देयर। फॉलो फॉर मोर